इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अलार्म क्लॉक का नोटिफिकेशन को कैसे इनेबल और डिसेबल करेंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहें। तो आपको करना क्या है कि आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है, यहाँ पे आपको मिलता है नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और आपको चले जाना है ऊपर ऐप नोटिफिकेशंस। तो इस पे जाने के बाद आपको क्या करना है कि ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे सर्च करना है अलार्म क्लॉक। तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन आ जाएगा अलार्म क्लॉक। तो यहाँ पे आपको शो नोटिफिकेशन यहाँ पे दिख जाता है। तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ से इसे आपको इस तरह से डिसेबल कर सकते हैं या अलाउ कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ से आप इसे बंद कर देंगे तो किसी तरह का कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास नहीं आएगा, और इसका यही सॉल्यूशन है। अगर यहाँ पे सॉल्यूशन नहीं, इसका यही प्रोसेस है। और यहाँ पे अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।